बर्ड्स किसे प्यारी नहीं लगती, मुझे तो काफ़ी प्यारी लगती है। मैं बनाना शुरू करती हूँ। मैंने सबसे बेसिक येलो कलर लगाया। थर्ड में हमारा सबसे मेन फोकस रहता है कि उसकी पीक सबसे ज़्यादा प्यारी लगे, आई मीन चौथ और आई थिंक ओवरऑल सारे पार्ट्स ही इंपॉर्टेंट होते हैं, बट जो पंख हैं उनमें फरी लुक आना चाहिए। छोटी छोटी क्यूट सी चेचाने वाली चिड़िया फाइनल टचेस आर्ट को अलाइव कर देती हैं। फोकस ऑन योर फाइनल टच। मिलते हैं नेक्स्ट शॉट में। आप इसे अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कर देना और हमारे पेज कर देना सब्सक्राइब। थैंक यू।